वेलकम टू ऋषिकेश। अभी हम लोग आए हैं ऋषिकेश रिवर राफ्टिंग के लिए। और ऋषिकेश में जब भी आओ तो रिवर राफ्टिंग ज़रूर गिर गए अब आप करो। बहुत अच्छी एक्टिविटी है और बहुत ही फेमस है। सो हम लोग ये शिवपुरी से किया था, तो बहुत अच्छी लाइफ, लवली एक्सपीरियंस आवर लाइफ। बचाने के लिए भाई यहाँ पे काफी लोगों की डेथ हो चुकी है गोल्फ कोर्स में, और यहाँ पे सबसे ज्यादा लोग गिरते हैं। किसी का सिर लग